हाँ हेलो। प्रणाम प्रणाम प्रणाम। और क्या हाल है? सब बढ़िया। कहाँ हो तुम अभी? किसके साथ है? वो मादर चोत के साथ हो? अरे वो मादर चोत बहुत हरामी है रे, मादर चोत का बच्चा। क्या है के लिए उसके साथ, रंडी का बच्चा के साथ घूमते हो रे? मादर चोत का बच्चा के साथ बहुत बड़ा बेवड़ा बाज मादर चोत, रंडी का बच्चा छिनाल, इधर उधर मादर चोत मुंह मारते रहता, लड़की छेड़ते रहता। मत घूमो रे मादर चोत के साथ, उसके साथ।